अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। लो जनाब इत्थे तुसें वेखा ही मिट्टी का ढेर पिया ही जनाब, सारा चौक गया अज। चेक करो सारा VIP बना दिता ने। बस महीने क देर है, महीने तो बाद रोड पैरस बना देना VIP। इत्थे अगे सारे टोया खट्टा पिया, तुहानू पहले वीडियो च विखाया ते हुण पै गए जनाब। ते हुण बस सड़क बनानी, बस कंस्ट्रक्शन काम जारी है, बड़ा तेज़ी नाल जारी है। मेरे भैन सारे तोड़ तिकट टोया ही टोया ही, इस साइड दे सारा टोया ही। हुण ना के जा रहे काम से, मैं जी ब्लॉग ही बना लगे फ्रैश नाल। पुरानी वीडियो पईयां ने नाल अटैच कर दूँ कितों हो नाल। ते हुण कुछ बेहतरी हो गया लगी, हुण साड़ी जान छुट गई जनाब। बड़ी टेंशन होती है मोटरसाइकिल से, जो सिंगल रोड है ना मेरे भैने मोटरसाइकिल वाले इस साइड से आ सकते ईजी हो के। हुण सामने एक्सीवेटर लगा खड़ा जनाब, उत्थे हुण गटर बन रहा, बड़ा टॉप क्लास बड़ा गटर, जो पानी तो जमा हो सारे पैरा गौंद इत्थे आते। हुण मैं जा रहा जनाब क्वार्टर ते, क्वार्टर तो बाद फिर जावांगा काम ते। अल्लाह पाक बड़ी बहुत बड़ी खुशखबरी मैंने अज सुनाई है, तो अज तक वो तुहाडे नाल शेयर नहीं करता कि राज की गल है। ये बड़ी बड़ी खुशखबरी तुहानू मैं दस्सां। चलो जनाब मोड़ पहुँच गए हैं। बड़ी खराब सड़क है, लेकिन हुण VIP हो गई है। तो लोग ही बन ओके बाय।